शेफमैन पोर्टेबल मिनी फ्रिज। ये एक 4 लीटर का छोटा सा फ्रिज होता है जिसका इस्तेमाल आप ट्रैवल पर्पस कर सकते हैं। इसमें कंपार्टमेंट भी बने होते हैं। अगर आप चाहें तो अलग अलग सामान को इसके अलग अलग कंपार्टमेंट में रख पाएंगे। वहीं अगर आप चाहें तो इसके कंपार्टमेंट को पूरी तरीके से एक भी कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इतना ही नहीं, अगर आप चाहें तो इस फ्रिज से एक हीटर का काम भी ले सकते हैं, यानी कि चीजों को गर्म करने में भी ये आपकी मदद कर सकता है और ठंडा रखने के लिए तो ये आपके लिए परफेक्ट मीडियम है ही। तो दोस्तों इस तरीके का गैजेट काफी ज्यादा यूजफुल हो जाता है। और अगर आप चाहें तो इसको पावर देने के लिए अपने कार में लगे 12 वोल्ट के चार्जिंग प्लग को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके डोर को कुछ इस तरीके से बनाया गया है कि ये एक इरेजेबल सरफेस होता है, यानी कि अगर आप इसे अपने ऑफिस वगैरह में साथ ले जाते हैं तो वहां पर इसका इस्तेमाल एक रफ पैड के तौर पर भी कर सकते हैं।